अक्सर देखा होगा कि अगर हम ज़्यादा तीखा या तेज़ी से खाने से हमें हिचकी की परेशानी हो जाती है। पर क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? हम आपको बता दें कि हमारे छाती और पेट के बीच डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों में हवा भरने का काम करती है। लेकिन जब हम कोई ज़्यादा तीखा या तेज़ी से हँसते हैं तो डायफ्राम को नियंत्रित करने वाली नसों में कुछ हलचल होती है, तो हमारे फेफड़ों में तेज़ी से हवा अंदर की ओर भर जाती है, जिसके कारण हिचकी की परेशानी उत्पन्न होती है। क्या आपको अभी तक पता था? नहीं पता तो लाइक करें।